गुड इवनिंग गाइस। आज हम बात करेंगे ट्रिपिट एक्स साउंड गो और बोट स्टोन 1000 के बारे में। बेसिकली हम इन दोनों का साउंड टेस्ट कंपेयर करेंगे अलग अलग डिफरेंट सिनेरियोज वॉल्यूम्स के अंदर कि भाई इसका साउंड कैसा आता है, और हम इसको साउंड साउंड के बेसिस पे जज करेंगे। सबसे पहले हम 30% वॉल्यूम पे सुनेंगे, फिर 50 पे सुनेंगे, उसके बाद 80 के आसपास सुनेंगे। 100% वॉल्यूम नहीं करूँगा बिकॉज एक्चुअली रात का टाइम है। और सेकेंड थिंग, 100% वॉल्यूम पे मैक्सिमम लोग नहीं सुनते गाने। लाइक मैक्सिमम तो मैक्सिमम 80 पे सुनता है, और 100% वॉल्यूम पे सारे के सारे स्पीकर से लाइक डिस्टॉर्ट करते हैं या फिर लाइक अपना जो बेस्ट साउंड क्वालिटी है नहीं दे पाते भाई। ठीक है, तो सॉरी, गला बैठा हुआ है, थोड़ा सा तबीयत ख़राब है, एडजस्ट कर लेना। ओके, सो एक गाना अभी हम थोड़ा लो वॉल्यूम पर प्ले करेंगे। ओके, ठीक है, उसके बाद थोड़ा दूर जाके सुनेंगे उसको 50% पे, और 100% में मैं बिल्कुल दीवार के पास चला जाऊँगा। ओके, सो लेट्स गो। इसको पहले स्टार्ट करते हैं। तो सॉन्ग का नाम देख लो। ओके, तो लेट्स गो, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बोर्ड पे चलेगा, उसके बाद ट्रिबिट पे चलेगा। ठीक है, लेट्स गो। यहाँ पे मैं दिखा दूंगा क्या मतलब किस पे चला रहा हूँ मैं। ठीक है, अरे सॉरी, आईपैड कर गया था, कोई दिक्कत नहीं है।
ओके, तो आप लोगों ने इसका साउंड सैंपल सुन ही लिया होगा, इसका और इसका। सो मैं अपना रिव्यू देता हूँ। अब देखो, जो मेरे को लगा है, अब भाई भरोसा कर लो, ठीक है, अब यही बोल सकता हूँ मैं, ठीक है। तो देखो, इसका साउंड कैसा है, अगर आप फुल वॉल्यूम पे प्ले करते हो ना, 80 to 100 या फिर 60 से ऊपर, 70 से ऊपर, चलो ठीक है, तो भाई बहुत बढ़िया साउंड करता है ये, लाइक पार्टी के लिए अच्छे से बना हुआ है। यही भाई इसका भी एक अच्छा सा है, मैं बता रहा हूँ। देखो 70-80 के ऊपर तो इसका थोड़ा फ्लैट हो जाता है, लेकिन अगर ये अंडर 60 या फिर अंडर 70% वॉल्यूम पे, भाई ये इसको आराम से बीट करता है बेस के मामले में, अनइवन क्लियरिटी के मामले में। भाई बहुत तगड़ा स्पीकर है ये वाला ट्रिब्यूट एक्स साउंड को। और क्या बताना था मेरे को, हाँ, इसकी बैटरी लाइफ 24 आवर्स की है, जबकि इसकी बैटरी लाइफ कंपनी क्लेम करती है 8 आवर्स की। लेकिन कल से मेरा फुल चार्ज दिखा रहा है क्योंकि कल ही नया आया है और मैं दोबारा इसको अमेज़ोन पे डिलीवर कर रहा हूँ, बिकॉज मुझे ये पसंद नहीं आया, पर्सनली बता रहा हूँ, मेरे को पसंद नहीं आया। अच्छा, और क्यों पसंद नहीं आया, क्योंकि मैं 50% से नीचे वॉल्यूम पे गाने चलाता हूँ, ठीक है, रात को सोते समय। तो एक तो ये मेरे लिए, एक मेरे भाई के लिए लिया था, ठीक है, तो बेसिकली उसको पसंद नहीं आया, तो मैं दोबारा वो रिटर्न करके मैं एमआई का स्पीकर लेके आ रहा हूँ, ठीक है। तो हाँ, और थोड़ा सा डिटेल रिव्यू दे देता हूँ, ठीक है। अगर आपका बजट है 3,000 के आसपास, ये ले लो भाई, सीधी बात, ये ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, सीधी बात भाई, आँख बंद करके ये ले लो ट्रिब्यूट एक्स साउंड को, ठीक है। अगर आपको थोड़ा सा लाउड चाहिए, ठीक है, मान लो ऑफर वगैरह चल रहा है, इसका बड़ा भाई आता है बोट स्टोन 1200 का, ठीक है, वो इससे भी बढ़िया साउंड करता है, ठीक है। ट्रिब्यूट और ये तो उनके सामने कुछ नहीं है, ठीक है, वो थोड़ा ढोलक जैसा होता है इस बक्से की तरह, ठीक है। तो बोट स्टोन 1200 ले लो, ठीक है। इसको मैं बताऊँ, इसको कब लो, अगर आपको सिर्फ पार्टी करनी है, सिर्फ और सिर्फ पार्टी करनी है, ठीक है, म्यूज़िक एंजॉय नहीं, सिर्फ पार्टी करनी है, तो ठीक है, फुल वॉल्यूम पे प्ले करो, 80 से 100 के बीच में प्ले करो, आराम से विदाउट डिस्टॉर्शन चल जाता है, ठीक है, आराम से। अच्छा, तो आपको अगर मान लो आपका बजट कम है कि यार 3,000 रुपये भाई बहुत ज़्यादा नहीं हो गए, तो या 2,000 के आसपास बताओ, तो 2,000 के आसपास तो देखो, एक तो यही आता है ठीक है, इसको मैं थर्ड पोजीशन पे रखता हूँ, वैसे नॉर्मल स्पीकर से तो बेटर ही है, थर्ड पोजीशन पे रखता हूँ। सेकंड पे जो मैं रखता हूँ वो है पोर्ट्रॉनिक्स ब्रीज प्लस। कहीं ना मतलब मैं बता रहा हूँ, मैं थोड़ा लो साउंड के हिसाब से देखता हूँ, लो मतलब लो वॉल्यूम साउंड के हिसाब से वो बेटर परफॉर्म करता है। देखो हाई वॉल्यूम पे सारे स्पीकर ही डिस्टॉर्शन करता है, ठीक है, ये भी करता है, ये भी डिस्टॉर्शन, मतलब कि वो बेस का फ्लैट होना, ठीक है, इसको अपन ऐसे बोल सकते हैं। तो अगर हाई वॉल्यूम्स के लिए चाहिए तो भैया ये बेस्ट है भाई, हाई वॉल्यूम्स के लिए। लेकिन आपको लो भी सुनना है, हाई भी सुनना है, तो और वो भी आपको बजट भी कम हो, ठीक है, तो आपको मैं सजेस्ट करूँगा पोर्ट्रॉनिक्स का 20 प्लस 2,000 के आसपास, और एमआई का जो है ना ब्लूटूथ स्पीकर आता है, वो इसी प्राइस के अकॉर्डिंग आता है ऑफर के अंदर। वो वैसे तो 2,500 का लिखा हुआ रहता है, लेकिन एमआई का आता है लगभग 2,299 का, ठीक है, अभी चल रहा है अमेज़ोन के। आज की डेट कितनी, 10 फरवरी को खोल के देख लेना, ठीक है, अमेज़ोन का रेट है 2024, ठीक है, आज की डेट पे। तो इस प्राइस पॉइंट के अंदर एम आई का बेटर बेस में, इवन एम आई का इतना बेटर है जितना मेरे को रिव्यूज़ में मतलब पता लगा है, वो इससे भी थोड़ा सा बेटर है बेस के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो आई प्रेफर एम आई ओवर दिस। और ट्रिब्यूट से भी अच्छा, मैं जब मेरे पास एम आई आएगा ना, मैं रिव्यू करूँगा, तभी मैं आपको बता पाऊँगा कि एग्जैक्टली कौन सा अच्छा है, ठीक है। लेकिन हाँ, एम आई का इस तो भाई बहुत बेटर है, क्योंकि मैंने रिव्यूज़ में चेक किया था। इसका कोई डेडिकेटेड वीडियो तो नहीं है मेरे पास कि एम आई वर्सेस बोट वाला, बट स्टिल लाइक जो मैं दूसरों के रिव्यूज़ देख के बताता हूँ मैं, वो ट्रिब्यूट के आसपास चला जाता है भाई उसका बेस, ठीक है। तो एम आई का भी ले सकते हो या फिर ब्रीज ब्रीज प्लस, 2,500 के अंदर मैं एम आई को ही नंबर 1 पे सजेस्ट करता हूँ। और ट्रिब्यूट एक्स साउंड को और एम आई के बीच में कोई सा भी ले, तो दोनों बेटर है, ठीक है। उसका बेस आई थिंक इससे थोड़ा बेटर है एम आई का, ठीक है। अच्छा, और इन दोनों में से तो ट्रिब्यूट विनर है मेरे हिसाब से, क्योंकि देखो हाई वॉल्यूम्स दोनों का बराबर है, ये 14 वाट का है, 16 वाट का है, दोनों का लाइक साउंड मेरे को सेम सेम ही लगा, कोई इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं था, ठीक है। लेकिन क्वालिटी के हिसाब से ये ट्रिब्यूट थोड़ा बेटर लगा मेरे को, ठीक है। चलो, अगर वीडियो अच्छा लगे, डिटेल में रिव्यू किया मैंने, तो लाइक कर देना यार, चैनल को ग्रो करना है हमको, ठीक है। चलो बाय बाय, टेक केयर, सी यू। आई मीन कमेंट भी कर देना और शेयर भी कर देना ऐसा टुडुम करके, ठीक है। चलो बाय बाय।